अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हमर रज़ा है। मैं एज अ टेस्ट स्पेशलिस्ट यूनिकेयर मेडिकल सेंटर में शाबा में काम कर रहा हूँ। मेरा ताल्लुक़ फेफड़े की बीमारियों से है, जिसमें दमा, टीबी वगैरह, फेफड़ों का सरतान, नाक का मसला, एलर्जी वगैरह और नींद का मसला है। लेकिन मैं आज ये टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ जिसमें लोगों को पता नहीं है कि खांसी क्या चीज़ है। खांसी अल्लाह का एक निज़ाम है कि अगर कोई सांस की नाली में कोई चीज़ हमारी गले में या सांस की नाली में कोई फंस जाए तो उसको निकालने के लिए हम एक जोर लगाते हैं ताकि हमारी सांस की नालियाँ साफ़ हो जाएं। इसको फिर इन्होंने डिवाइड किया है 3 चीज़ों में: एक्यूट, सब एक्यूट, क्रॉनिक। एक्यूट हम कहते हैं 3 हफ्ते से कम हो, सब एक्यूट कहते हैं 3 से 8 हफ्ते। अगर मोर देन 8 वीक्स हो, अगर 2 महीने से ऊपर कोई खांसी आपको हो रही तो आपको ज़रा खबरदार होना चाहिए कि ये अच्छी चीज़ नहीं है, अच्छी लामत नहीं है। इसमें पहली वजह जो आजकल हमारी जो कहते हैं वो है दमा, जैसे कि सांस की नालियाँ बंद हो जाती हैं मिट्टी धूल खुशबू से। दूसरा आता है तेज़ाबियत का मसला, गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, जिस मतलब कि मैदे की तेज़ाबियत से जो मैदे की जो है तेज़ाबियत वो वापस आपकी खुराक की नाली आना शुरू होती है, गले को टच करती है, तो उससे खांसी आ जाती है। तीसरा सबसे अहम, नाक की एलर्जी का मसला, मतलब कि नज़ला ज़ुकाम, नाक से कीड़ा गले में गिरना, वो बार बार जाना या नाक से आगे से भी गिरना, तो उससे भी आपको लॉन्ग टर्म खांसी आ सकती है। तीनों का मुख्तलिफ इलाज है। इसके लिए कभी भी ऐसा कोई मसला हो जो खांसी आपको, हाँ एक और मसला भी है जो मैं यहाँ बताना भूल गया हूँ, दूसरा है सरतान, कैंसर। अगर आपका वजन कम हो रहा है, सा बुखार हो रहा है और खांसी लॉन्ग टर्म आ रही है, 3 महीने हो गए हैं, उसके लिए भी आपको लाजमी एक फेफड़ों के माहिर डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। तो इन तीनों को आप अपने जहन में रखें और काइंडली आप कोई ऐसा मसला हो तो आपको अपने किसी माहिर डॉक्टर, फेफड़ों के डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। बहुत शुक्रिया।